Hello everyone, I'm your friend Namrata Dagra, and in today's video we'll discuss another poem for class 11th, and the title of the poem is The Voice of the Rain, which is composed by a great and well-renowned American poet named Walt Whitman. गाइज ये जो पोइम है उनकी एक कलेक्शन लीव्स ऑफ ग्रास में से ली गई है, जिसमें उन्होंने अपनी सभी पोइम्स को सॉन्ग्स कहा है। तो जैसा कि टाइटल से ही पता चल रहा है कि ये जो पोइम है ये वॉइस ऑफ द रेन, ये बारिश की आवाज़ है। इट्स अ ब्यूटिफुल कॉन्वर्सेशन बिटवीन द पोइट एंड द रेन। पोइट जो है वो रेन से बात करता है और उससे पूछता है कि तुम कौन हो। तो रेन कितनी ब्यूटीफुली डिस्क्राइब करती है कि किस तरह से वो ज़मीन से उठकर जो है वो रेन बनती है और अपना पूरा लाइफ साइकिल वो डिस्कस करती है पोइट के साथ। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग पोएम की तरफ बढ़ते हैं, लाइन बाय लाइन डिस्कस करते हैं। And who art thou? Said I to the soft falling shower, which, strange to tell, gave me an answer as here translated. I am the poem of earth, said the voice of the rain. Eternal I rise, impalpable, out of the land and the bottomless sea. Shower means बारिश की बूंदें, बौछारें. Strange means अजीब. Impalpable means which is not easy to describe or which can't be described. और eternal होता है never ending, जिसका कोई अंत ना हो. Bottomless means अथाह, यानी कि जिसकी गहराई का कोई अंत ना हो. Who art thou means who are you. अब हम इसकी लाइन बाय लाइन हिंदी समझते हैं। तो जो पोइट हैं वॉल्ट विटमन, वो सॉफ्ट फॉलिंग शावर से, मतलब धीमे धीमे बारिश की बौछारें जो गिर रही थी, उनसे वो पूछता है हु आर दाओ, कौन हो तुम। फिर पोइट कहता है कि मुझे बताने में बहुत अजीब भी लग रहा है, इट्स वेरी स्ट्रेंज टू टेल, लेकिन ये सच है कि बारिश ने मुझे आंसर दिया। इट गेव मी एन आंसर। I am the poem of earth, said the voice of the rain. और बारिश की आवाज़ ने मुझसे कहा कि मैं अर्थ की पोइम हूँ। Eternal I rise, impalpable, out of the land and the bottomless sea. और मैं बिना नज़र आए ज़मीन और सागर की गहराई से इस तरह से उठती हूँ जिसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, जिसे डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता। That is impalpable, okay? Upward to heaven, whence vaguely formed altogether changed and yet the same. I descend to lave the draughts, atomies, dust layers of the globe, and all that in them without me were seeds only, latent, unborn. Vaguely होता है जो clear ना हो, धुंधला सा. Descend means नीचे आना, come downwards. एंड लेव मीन्स टू वॉश, धो देना. एटमीज़ होता है, एटम से बना है ये एटमीज़, जिसका मतलब होता है कण, स्मॉल पार्टिकल्स. लेटेंट मीन्स दबा हुआ या छिपा हुआ. तो अब इसकी देखते हैं लाइन बाय लाइन हिंदी. अपवर्ड टू हेवन व्हेंस वेगली फॉर्म्ड ऑल टुगेदर चेंज्ड एंड येट द सेम. द वॉइस ऑफ द रेन सेज कि मैं समुद्र की गहराई और ज़मीन से उठकर ऊपर आकाश की ओर चली जाती हूँ, जहाँ पर हेवन माना जाता है. हेवन मीन्स स्वर्ग. जब भी हम स्वर्ग की बात करते हैं तो ऊपर की ओर देखते हैं, तो इसीलिए वो एक एज अ सिंबल यूज़ किया है कि वाटर वेपर्स यानी कि भाव के रूप में मैं ज़मीन से उठकर ऊपर आकाश की ओर यानी स्वर्ग की ओर चली जाती हूँ, जहाँ पर मेरी बनावट होती है, जहाँ पर मैं बनती हूँ बहुत ही अनक्लियर रूप से, जो कि अस्पष्ट रूप से मैं बनती हूँ, मेरा निर्माण होता है, और वहाँ मैं पूरी तरह से बदल जाती हूँ, लेकिन फिर भी सेम रहती हूँ. ऑल टुगेदर चेंज्ड एंड येट द सेम. पानी की छोटी छोटी बूंदें बनकर मैं आकाश में समा जाती हूँ. आई डिसेंड टू लेव द ड्रॉट्स, एटमीज, डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब. और मैं नीचे आती हूँ. डिसेंड मीन्स नीचे आना, ड्रॉट मीन्स सूखा पड़ा होना. तो मैं नीचे इसलिए आती हूँ ताकि मैं सूखे पड़े हुए को पानी प्रोवाइड कर सकूँ, और एयर के अंदर डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, धूल मिट्टी के कण होते हैं, उनको धो सकूँ, और
डस्ट लेयर्स ऑफ द ग्लोब, धूल मिट्टी की जो परतें जमी हुई है इस धरती पर, प्लेनेट पर, उन्हें धो सकूं, इसलिए मैं नीचे आती हूँ. एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वर सीड्स ओनली, लेटेंट, अनबोर्न. और जो कुछ भी धरती के अंदर समाया रहता है, यानी कि जो बीजों की बात कर रहे हैं, जो सीड्स होते हैं, तो वो सीड्स जब तक सीड्स को पानी ना मिले तब तक वो अनबॉर्न रहते हैं, अजन्मे रहते हैं, धरती में छिपे हुए रहते हैं. तो इसलिए रेन कहती है कि मेरे बिना ये सीड्स जो हैं कभी भी जन्म नहीं ले सकते. एंड फॉर एवर बाई डे एंड नाइट आई गिव बैक लाइफ टू माई ओन ओरिजिन and make pure and beautify it. For song, issuing from its birthplace after fulfillment, wandering, wrecked or unwrecked, duly with love returns. Origin means उत्पत्ति होना, wrecked या reckoned means पहचानना, recognize करना. तो पोइट ने अपने इस पोएम को सॉन्ग कहा है क्योंकि ये जो पोएम है ये वॉल्ट व्हिटमैन की एक कलेक्शन ऑफ पोएम्स है जिसका टाइटल है लीव्स ऑफ ग्रास, उससे ली गई है और उसमें उन्होंने हर एक पोएम को सॉन्ग कहा है. तो रेन कहती है कि मैं दिन और रात अपने उस प्लेस को जहाँ से मैं पैदा हुई हूँ, जहाँ से मेरा ओरिजिन हुआ है, उस प्लेस को दिन रात जीवन वापस देती रहती हूँ, अपना लाइफ साइकिल रिपीट करके. मतलब कि अब मैं धरती से वाटर वेपर के रूप में उठती हूँ और फिर आकाश में जाके वाटर ड्रॉपलेट्स बन जाती हूँ, फिर मुझसे क्लाउड बन जाता है और फिर रेन हो जाती है, फिर से मैं ज़मीन में आ जाती हूँ, सागर में गिर जाती हूँ और फिर से वही प्रोसेस चलता रहता है. तो इस लाइफ साइकिल को रिपीट करके और दिन रात मैं इस अर्थ को जहाँ से मैं खुद निकली हूँ इसे प्योर और सुंदर बनाती रहती हूँ. क्योंकि रेन इज़ जस्ट लाइक अ सॉन्ग. जिस तरह से एक सॉन्ग अपने ओरिजिनल प्लेस से निकल के पूरा होने के बाद चाहे पहचाना जाए या ना पहचाना जाए, लेकिन वो वहीं पे लौट के आता है. इट रिटर्न्स टू द ओरिजिनल पोजीशन विद अ लॉट ऑफ लव टू इट्स बर्थ प्लेस. दैट्स हार्ट ऑफ द पोइट. फ्रेंड्स, यहाँ पर पोइट ने बहुत ही खूबसूरत सा कंपैरिजन किया है बारिश और कविता में, कि जिस तरह से बारिश अपने ओरिजिनल प्लेस यानी कि धरती से वाटर वेपर के रूप में यानी भाव के रूप में निकल के और वापस धरती में ही समा जाती है, उसी तरह से जो पोइम है वो पोइट के ख्यालों में बनती है, उसके दिल में बनती है एक गीत के रूप में. और थोड़े टाइम के लिए वो ज़रूर पोइट से अलग होती है जब उसे बाकी लोग भी पढ़ते हैं. एंड इट इवेंचुअली रिटर्न्स टू द पोइट एज लव फ्रॉम रीडर्स. लास्ट में क्या होता है, वो रीडर्स से बहुत सारा प्यार लेकर वापस पोइट के दिल में हमेशा के लिए समा जाती है. सो गाइज, ये थी पोइट और बारिश की छोटी छोटी बूंदों के बीच में एक छोटी सी प्यारी सी कॉन्वर्सेशन. वेल, पर्सनली मुझे तो बहुत मज़ा आया इसे पढ़कर. आई होप आप सभी को भी बहुत मज़ा आएगा. और वॉल्ट व्हिटमैन की तो बात ही कुछ और है. सो थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग एंड टेक केयर. बाय बाय.